So guys, we belong to the riding community kings. Hey, paisa na? Kune shivli be? Khari chadai bhai sab. Kaise kehte? Khari chadhai. Gahoi nahi kehru be? Haan? Koru? Arnav ka petrol khatam ho gaya. Piche Dimapur pe. These all are wooden crafts. यहाँ पे बहुत अच्छे प्राइसेस पे मिलता है। याको डांगा बर्थडे तुम लुकुआ बहुत लागी कोन तो लागी कोन तो लागी Happy birthday to you. Happy birthday to you. খাদা বইয়া গেল খালি নহব ওই টিপ সবে আছে খাবলে খাবলে একো বেয়া হইছে মানে আমার হেডা ছাড়ি একো বেয়া হইছে গিল দিয়া এইটো তোমায় হেই ধোয়া ধোয়া টাইপ ধরে আমি সাইমন লিখি সাইমন টাইপ তুমি কি বাল ফোনে লিখেছো এটু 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 লিখা নিসা আই লাভ ইউ বাল লিখা না লিখো So you guys, a very good morning, and welcome back to the channel. Welcome back to the fourth episode of the vlog. आज के vlog में हम लोग ज़्यादा खास कुछ नहीं कर रहे हैं. Primarily we are going out. यहाँ से वापस downhill का track है. रात में नींद कैसी आई? बहुत अच्छा. किन्हों का हुला? क्या हुला होने? बहुत हुला. मांगोरी किमान खाला? बहुत खाला. मांगो भात মানে আমার মজা আজি আজি যেটু হুলু হুলু আর যেটু হুয়ার আগত যেটু মুক ললে এটো রাতি রাতি রাত গই বাদ গই খেল গো মানে না দিন বেলে মানে রাত গই বাদ গই লেকিন স্লিপিং বেগ কা আন্ডার মে জো নেই স্লিপিং বেগ ওয়ালা জো সিন না সিন না ও সবকো याद আ গই খানে কা ও জিন্দেগি মে নেই ভুলেনি জিন্দেগি মে নেই ভুলেনি দ্যাট ওয়াজ সো এটা কুসো গেদা So guys, we belong to the riding community kings, and we have to taste something out here. So we were here, kings were here, and this is what it is. Kings were at Zuku Valley. Chalo. So this was the welcome gate. We'll be seeing this particular place. Very soon again. हाँ, दो तीन साल के बाद फिर से आएंगे तब तक ये जगह जो है बहुत ज़्यादा फेमस हो जाएगा और ज़्यादा कमर्शलाइज हो जाएगा फिर हम लोग ये वीडियो देख के कंपेरिजन करेंगे कि पहले ऐसा था अब ऐसा हो गया है पहाड़ मदद बम बरखुन रेनकोट सागर गया है वापस स्ट्रीम में पानी डालने के लिए दिस इज द व्यू पॉइंट ड्रिजलिंग हो रहा है हल्का हल्का बिकॉज ऑफ फॉग हल्का हल्का ड्रिजलिंग है तो हम लोगों ने रेनकोट लगा लिया एन भाई साहब ने हमने भी रेनकोट लगा लिया रॉ बिल्कुल बिना रेनकोट के आ गए पैसा ना कुने शिविले पे चलो इट इज नॉट अ ह्यू एंड क्राई खड़ी चढ़ाई भाई साहब इसे कहते हैं खड़ी चढ़ाई So guys, we have came down from the track. ट्रैक से उतर के आ गए तो लेकिन ये सारे हमारे गाइड्स थे वहाँ पे ट्रैकिंग पे तो अच्छे फ्रेंड्स बन गए तो ये लोग अपने यहाँ पे कुछ जगह यहाँ पे लोकल जो है ना इसी लोकेशन पे जगह वहाँ पे घुमाने के लिए लेके आए अपना विलेज जो लोकली घूमने में मज़ा ही अलग है दिस इज द व्यूज Oh,
Okay, so hey guys, a very good morning. Today is the fourth day to be precise, and हम लोग का vlog कल से चल ही रहा है, from coming down to going up, and now today we'll be heading back to home. तो आज का distance same ही होगा, near about 351 kilometers का total distance होगा. From Zakhama to Dibrugarh, 351 kilometers ka total ride. Today is day 4 and we are planning to complete this ride. Abhi jaise subah ke 6:19 ho gaya hai, 6:19 in the morning. Yahan se nikalte nikalte I think probably it is going to be 7. So 7 baje hum log yahan se start karenge and by 5 I think we will be reaching out there. 5:30 baje tak Dibrugarh pahunch jayenge. Sagar to Guwahati tak jayega, to I think he'll be sirf Sagar tak jayega. तो शायद वो 2-3 बजे तक पहुंच जाएगा, हम लोग 5 बजे तक पहुंचेंगे probably. And look me, let me show you this little naughty one. ये this was our chilling place yesterday night. अगर आप लोग Instagram पे हो अपने साथ तो फिर आप लोगों ने देखा होगा everything. अगर नहीं हो तो फिर Instagram handle नीचे आ रहा है, Instagram में आके connect हो जाओ. And and thank you, it was a nice day. Bye bye. Bye bye. ये ऑफ रोडिंग भाई साहब मतलब अच्छा खासा है. तो दिस वॉज द होम स्टे जहाँ पे हम लोगों ने स्टे किया था, दैट वॉज अथूज होम स्टे. गाहो ही नहीं के रुपए करू. ओके सो दिस इज नागालैंड इन द मॉर्निंग. सो मैं कहाँ पे था, I was saying like this was the homestay. The name of this particular homestay was Athu's homestay. ये जैसे हम लोग वाइल्ड हिल एडवेंचर करके एक जूको वैली ऑर्गेनाइजर है, तो उसमें जो है ना ये होटल या होम स्टे जो है ना इंक्लूडेड है, मतलब यहीं पर स्टे इंक्लूडेड है. तो दैट इज़ द रीज़न वाई हम लोगों ने वैसे आया था वैसे. लेकिन यहाँ पर जो है ना इनका होस्टिंग वगैरह बहुत अच्छा है, मतलब इफ़ यू वॉन्ट कम इन डायरेक्टली तो आई विल गिव द नंबर. जो ओनर है तो उनका मैं नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर डाल दूंगा, तो यू कैन इफ़ यू वॉन्ट देन यू कैन कम एंड विजिट एंड स्टे. यहाँ पे क्या है कि पर पर्सन जो है ना, यहाँ पे सिस्टम पर पर्सन के हिसाब से है कि पर पर्सन इट इज़ लाइक 600 रुपीज़ वन नाइट स्टे इंक्लूडिंग ब्रेकफास्ट. 7:03 पर स्टार्ट किया है, मीटर है 364 पे, एंड लेट्स सी कितनी जल्दी हम लोग ये कम्प्लीट कर पाते हैं. চলাবা না উপর পাশে টললে নামিবা, তেতিয়া অকল ব্রেক নামাইবা, ডাউন শিফট করিবা, 3 নম্বর গিয়ার যদি আছে আর 2 নম্বর গিয়ার লৈ যাবা, তেনেকে বাইক একো বেয়া নহয়, তেনেকে এটো ডাউন শিফটিং এর প্রসেস হয়, মানে গিয়ারটো কমাই দিবা টললে নামোতে. সো গাইস দিস ইজ দা কোহিমা টাউন টু বি প্রিসাইজ. থোড়া সা বড়া হ্যায় হিলস মে হ্যায়, जैसा एक नॉर्मल हिली टाउन लगता है वैसा ही लग रहा है अभी एज ऑफ नाउ. भैया दिमापुर, दिमापुर इस साइड जाता है, इस दिमापुर, दिमापुर सीधा ना, नहीं नहीं सीधा बोला दिमापुर. So guys, we have crossed Kohima and even crossed the khayab wala jo rasta tha bahut zyada 30 km ka, wo bhi hum logon ne cross kar liya hai. And now Dwani ji, so now we are going to
60 किलोमीटर का टोटल स्ट्रेच है जो पूरा अच्छे रोड्स है। आफ्टर दैट भी एसफॉल्ट है बट टूटा फूटा ही रास्ता है, तो बस वही सीन है अभी फ़िलहाल। ऐसे ही चलते रहेंगे एंड फाइनली एट लास्ट विल बी रीचिंग डिब्रूगढ़। जैसे अभी हम लोग क्रूज़ कर रहे हैं, दिस काइंड ऑफ एक ये यू टर्न आ गया था, तो अगर ऐसे स्पीड्स पे अगर आपको ऐसे क्रूजिंग करना है तो आपको डाउनशिफ्ट करना पड़ता है। ओनली ब्रेक्स से काम नहीं चलेगा, इफ़ यू आर अप्लाइंग ब्रेक्स देन आप ऐसे कॉर्नरिंग नहीं कर सकते। प्रॉपर कॉर्नरिंग के लिए आपको डाउनशिफ्ट करना पड़ता है एंड देन यू कैन अप्लाई सम ब्रेक्स। एंड फ्रॉम हियर वी कैन से बाय बाय टू नागालैंड एंड वेलकम। ये देखो चूती है नंदन यहाँ पे, मतलब भरे पड़े हैं। ओके बाय बाय नागालैंड एंड वेलकम टू असम। ओके फ्रॉम हियर इट इज असम, बोकाजान इज 14, गणपन इज 16, नुमोलीगढ़ 104। सो भाई साहब अर्नव का पेट्रोल ख़त्म हो गया पीछे डिमापुर पे, अब मैं थोड़ा सा आगे आके यहाँ पे पेट्रोल लेके जा रहा हूँ। यहाँ पे साला पेट्रोल मिलता ही नहीं है आसपास में, फटक से 100 रुपये का एक बोतल। कहने क्या चले টেংকি ফুল হয়ে যাবে থাকবে আর যেটা তোমার টেংকি খালি হয়ে যাব তুমি এনেকে করে থবা এটা এনেকে কেলে করবা বাবা টেংকি ফুল থাকি না আছে। और ऐसे जंगलों के बीच में से गाड़ी चलाने का या बाइक चलाने का मज़ा ही कुछ अलग होता है। वो इसलिए होता है क्या पता है, अगर आप नॉर्मल हाईवेज़ पे चला रहे हो या सिटीज़ के बीच में चला रहे हो तो वहाँ पे जो आपका टेम्परेचर होगा, और ऐसे जंगलों के बीच में जब आप चला रहे हो वहाँ पे जो आपका टेम्परेचर होगा वो थोड़ा सा डिफरेंस आएगा। ऑब्वियसली जब आप जंगलों के बीच में चलाओगे तो फिर आपको टेम्परेचर ड्रॉप जो है ना 2-3 डिग्री का तो ऑब्वियसली मिल ही जाएगा। फिलहाल जो एक गाड़ी निकली थी ख़राब तरीके से उसने गाड़ी चलाया था, मतलब मैं व्लॉगिंग के फ्लो में था इसलिए मैंने कुछ बोला नहीं, लेकिन ऐसे चूतिए मतलब आपको हर जगह पे मिल ही जाते हैं। और अगर किसी को ओवरटेक करना भी अगर है तो यार पासिंग लाइट दे दो कि भाई मेरे को पहले ओवरटेक करने दो, भाई हमें कोई जल्दी नहीं है, आपको ओवरटेक करने देंगे ना हम। लेकिन ऐसे कुत्तों की तरह ओवरटेक करने का क्या मतलब बनता है। चलो ये जैसे तमीज से उसने क्रॉस किया है हेडलाइट दे के, हमें पता चला कि भाई को जल्दी क्रॉस करना, ठीक है कोई बात नहीं, चलो ठीक है ये सब तो चलता रहेगा रास्तों पे। अगर भाई साहब आपने वीडियो यहाँ तक अगर देखा है, देख रहे हो, मज़ा आ रहा है तो लाइक ठोको ठोको बाबा ठोको बढ़िया से लाइक ठोको। और अगर वीडियो देख के थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लग रहा है और ऐसा टाइप के कंटेंट आपको और देखना है तो नीचे लाल कलर का बटन है एक सब्सक्राइब वाला, उसको दबाइए, सब्सक्राइब वाला बटन दबाइए, कोई दिक्कत ही नहीं है, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो लाइक एंड सब्सक्राइब दोनों हो जाना चाहिए, मुझे कुछ नहीं पता। बेसिकली देखो सिलोनी जान यहाँ पे आपको उडन का बहुत अच्छा अच्छा सामान मिल जाता है एट अ वेरी लेस प्राइस, मतलब प्राइस यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा रीजनेबल होता है। दीज ऑल आर वुडन क्राफ्ट्स, यहाँ पे बहुत अच्छे प्राइसेस पे मिलता है, लेकिन हम उससे भी कम में ढूंढ रहे हैं ताकि और ज़्यादा सस्ते में मिले हमें। हाँ आसन है
तो गाइस आप लोग जैसे देख सकते हो दिस इज द काइंड ऑफ वॉचेस मेरे को बहुत अच्छा लगा तो एट पार्ट शेष हल और हाँ आगो नेक्स्ट साइड आको मारिम सेवेन हंड्रेड एंड ट्वेंटी फोर किलोमीटर्स इतना लगे राइड कम्प्लीट और दिस इज द सुवेनियर दैट आई बॉट फ्रॉम द ज़ुको ट्रिप and this was the souvenir that I brought from the Tawang trip and yesterday jo hai hum log at around 7 ha 7 baje ke aas pass main aake ghar pahuncha tha and I was like completely drained out so maine aur fir video shoot nahi kiya and agar ye video series agar aap logo ko dekh ke acha laga then do hit the like button agar dekh ke zyada acha laga then do subscribe to the channel share with your friends And up till then, we'll be seeing you guys in the very next vlog. Till then, ride hard, ride safe, and live your dreams. Bye bye. Signing off.